उठा लिया मोगरा। स्वाहा दुर्जना प्रियते हुआ विद्यालंकित तो प्रसन्न पुष्टे सर्प किम सुने व्यंकर दे दे इसकी क्या सारी उम्र रंडेपा काटना पड़ेगा। इस मोटा तो पूछ लिया कुछ लिहाज लिहाज बता दे तो मोटा नेड़ा लेके विद्या अंकित तो प्रसन्न गुरुजी आदेश आदेश पिता बाबा तू तो देख दिया करेगे भाई हाथे देखे करा और चुतड़ कौन दिया हुआ है के काली है बाबा काली तो बहुत है मेट दोगे तो दिखा दे भी दिखा तो दूंगा बाबा पहला आंख निचले मैं हाथ की बात कर रहा हूँ मोगरा तो मेरे तो इधर है नहीं है बाबा ब्याह को नहीं होंदा बाबा को सरो जेबा गोड़ चढ़ी चढ़े करा है ले बच्चा दिखा दे भी बाबा मैं तो कुइयां का तैयार बैठा था तो मेरा स्वाद लेने लगा हाथ दिखाना है वे हो गया। बाबा मारो तो ना भाई दर्शक ने पूछ के देख ली जितना मेरे लोगों उंगली बिलाई हो जे बाबा दिखी कुछ रेखा रेखा तो ना छोटे कुन रखी न्यू कुकर बाबा न्यू था जंगल पानियों का पिछवाड़ा कौन सा तो रहा है बाबा तदी से तो दोया करूं फिर रेखा घंटा दिखेगी हाँ, इसमें की तरह छत तोड़ दी देख बाबा कुछ ना कुछ तो पावागा रेखा तो तेरी दोनों हाथों की जा रही हैं मरे बटे इसकी तो नसो नस खड़ी है केक रे करा बैरी जी मेरी कड़ियां कड़ियां टाइम टिक जाएगी हाँ टिक जाएगी बच्चा बता बाबा फिर क्या करना पड़ेगा तो एक जना बातें बढ़ना पड़ेगा नो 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 मैं उस टाइम की बात को नहीं कर रहा और कौन सी टेंसी कर रहा है मेरा ब्याह भी हो जाएगा कि नहीं अरे ऐसा ब्याह करवाने वाला मैं खुद ने बेड पे पैर पिसार लियो है बनता फिर जुगाड़ कुछ भाई पापा को साड़ा लव मैरिज ब्यूरो खोल रहा है बाबा को नहीं बनता जुगाड़ बता मना तेरा पे दया आएगी जुगाड़ तो तेरा बन रहा है कद बाबा जा कल ने तेरा पहला बनना है बैंड दे 10 रुपया का प्रसाद है और दूसरी वीडियो कल ना देखियो रे ठीक है पापा जी।